सो हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द चैनल। दिस इज़ याशा एंड आप सभी का स्वागत है मेरे शॉर्ट्स वीडियो पे। मैं यहाँ रेडी हो रही हूँ क्योंकि मैं पार्टिसिपेट कर रही हूँ मिसेस सारस अरुणाचल पे। मुझे इतना आदत नहीं है मेकअप का, सो फेस खुजली हो रहा था। सबटाइटल यहाँ पे रखा गया है, बेस्ट कॉस्ट्यूम, बेस्ट वॉक। ये मेरा लुक है, फाइनल लुक। एंड आप सभी को बता दूँ कि मुझे फर्स्ट रनर अप का टाइटल मिला है एंड बेस्ट कैटवॉक का टाइटल मिला है। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइस।